नमस्कार, आप देख रहे हैं द हिंद 24 न्यूज और मैं हूं आपके साथ साक्षी। आइए नजर डालते हैं आज की बड़ी खबरों पर। अमरोली पुलिस की बड़ी कार्रवाई, महिला समेत 2 गिरफ्तार, 8,59,000 के पटाखे जब्त। त्योहार के मौसम में सूरत पुलिस को बड़ी सफलता मिली। अमरोली पुलिस ने गैरकानूनी रूप से पटाखों का भंडारण करने के मामले में एक महिला समेत 2 लोगों को गिरफ्तार किया। देखते रहिए द हिंद 24 न्यूज।